वर्ड का यूज करता हूँ तो आपके दिमाग में क्या आता होगा? पक्षी। पक्षी से पंख रिलेटेड है। पक्षी मतलब ऑफ कोर्स उसके पास पंख होगा, लेकिन क्या कोई ऐसा पक्षी है जिसके पास पंख नहीं है? ये तो ऐसी बात हो गया कि क्या कोई ऐसा यूट्यूबर है जिसके पास सब्सक्राइबर नहीं है? हाँ, फालतू एग्जांपल था, लेकिन फिर भी समझ जाओ। तो इस दुनिया में एक मात्र ऐसा पक्षी है जिसके पास पंख यानी विंग्स नहीं है, और वो आप याद कर लो अच्छे से, कीवी। कीवी, ये जो कीवी पक्षी है ना, इसका कोई विंग नहीं होता है, और पूरे विश्व में यही इकलौता ऐसा बर्ड है जिसका कोई विंग नहीं है, कोई पंख नहीं है। कीवी।